अस्सलामुअलैकुम। तो दोस्तों कैसे हैं आप सब? ठीक हैं, खुश हैं, फिटफाट हैं। तो आज का भी लोग करते हैं स्टार्ट। आज हमने जाना है फ्रेश मार्केट, वहाँ से लेके आने हैं हमने कोई चूज़े लेके आने हैं और उसके साथ हमने लेके आनी है डव फीमेल। तो कौन जाएगा यार आज मेरे साथ? और आपने जाना है? आपने जाना है? चलो ठीक है भाई, चलते हैं। तो दोस्तों अब चलते हैं हम पेट्स मार्केट। तो भाई से मैंने ये वाली डव देखी है जो बहुत ही खूबसूरत है माशाल्लाह। दो फीमेल चाहिए, एक वो वाली, एक ये वाइट बैट की, एक ये वाली। कितने का यार ये पेड़ है? बच्चे इसमें एक ही बच्चा दिए, बस एक ही बच्चा, दूसरा मर गए। बच्चे बता के बच्चे लेने कितने? भाईजान ये कितने का बच्चा है ये? सर जी कितने का बच्चा है ये? बता के बच्चे 500 का जोड़ा। अच्छा जी, वो देखिए। और ये नीचे देसी 120 का एक। ऊपर वाले मोर के बच्चे हैं ये, तुर्की बढ़ गए। और ये फैंसी, और ये 5 रुपए का जोड़ा है ये वाला। और ये नीचे ये ऊपर मोर के बच्चे हैं ये वाले। यूनिफॉर्म मुझे लगता है मोर के बच्चे हैं ये वाले। ये बतख। और नीचे वाले किसके हैं फिर वो सब? ये भी तो कितना प्यारा लग रहा है ये है। इसने मुँह ही उतर कर लिया यार अपना। ये बहुत अच्छा है भाई, यही ले लें। 350 का, 350 का। और ये नीचे वाला भी 400 ग्राम का दाना है। 400 ग्राम का जी हाँ। कितनी बड़ी बड़ी है? ये भी पट्टी है। कितने की है क्या ये? 300 की है क्या 500 की जोड़ी है? 500 की जोड़ी। कितने ग्राम है वजन? ये देसी माल है, देसी। और नीचे वाली जो सी मर्जी ले लो आप। यही बकरी ले लेते हैं, सही नहीं है? बच्चा लेना है? बच्चा नहीं लेना, बकरी पूरी लेनी है हमने। बकरी अच्छी है। नहीं वो नहीं, एक ये दे दे लाल वाली। ये वाली देना, छोड़ो यहाँ पे इसको। अब वो बकरी है, सही है ऊपर लाल वाली है? वो मिस्री वाली दिखाऊं? नहीं मिस्री नहीं, वो वाली चाहिए चीनी कलर में, जो अभी आपने को मैंने दिखाई नहीं थी। ये वाली मुर्गी है ना? ये भी है? ये भी मुर्गी है। दोनों मुर्गी है। हाँ भी सही है, दोनों हैं तो ओके। तो दोस्तों यहाँ पे जो है ना हमने ये ले लिए हैं 4 मुर्गी हैं और 2 ले लिए हमने डव। और अभी और अबू बकर थक गए हो हैं? थकावट हो गई? चलो, ये मंडी में मैंगो का जूस कहाँ से आ गया? फालसे का नहीं, वो तो अनार का जूस है। अनार जो स्क्रीन वाला अनार है ना, उसका जूस है वो। चलो पी लेते हैं, चलते हैं हम घर। ठीक है, घर चले हम। जानवर ले लिए, अब चलते हैं घर और पानी शानी इनको पिलाते हैं, जाके दाना वाना डाल देते हैं। ठीक है, चलो अभी बैठ जाओ जल्दी। छोटे छोटे बच्चे हैं बहुत ज़्यादा और बड़े जानवर भी बहुत ज़्यादा। गन्ने का जो है ना हमने जूस पीना है, तो इनको पिला दिया हमने गन्ने का जूस। ये देखे अभी है कि स्पीड, और अबू बकर की स्पीड देखे यार, ये कितनी स्पीड से पी रहा है। ये खत्म करने वाला है गिलास, लेकिन अभी इससे खत्म नहीं हो रहा। नीचे जो है ना ये बिल्ली का बच्चा अटैक कर दिया यार इसने। अबू बकर हटा इसको, चल छोड़ दो, पीछे भगा दो इसको। ओए है ना, ये इसके ऊपर अटैक कर दिया इसने। तो बड़ी मुश्किल से जो है ना हमने बचाया, वरना इसको जो है ना ये खा जाना था इसको फौरन। इतने गुस्से में था बिल्ली का बच्चा। तो दोस्तों आज हम जो है ना वापस आ चुके हैं अपने घर और हमने लिए हैं 4 चिक्स, यानी कि बच्चे नहीं हैं और थोड़े से बड़े ही हैं। और हमने 2 उनमें से लिए हैं फाख्ता, यानी कि फ़ीमेल। हमारी फ़ीमेल कोई नहीं थे हमारे पास मेल ही थे। तो हमने इसलिए जो है ना 2 फीमेल ले ली हैं और 2 हमारे पास जो है ना मेल पड़े हुए हैं, तो उनके साथ छोड़ देंगे। फिर जो है ना उनका जोड़ा आपस में लग जाएगा। उनको छोड़ते हैं केज में और उसके बाद जो है ना हम चिक्स का भी केज जो है ना अलग करते हैं, क्योंकि वो जो हमारी बड़ी हैं मुर्गी वो इनके साथ फाइट करेंगी, तो ये बेचारे जो है ना ज़ख्मी ना हो जाएं।
तो इसलिए जो है ना हम पहले अपनी छोड़ते हैं डब को। तो इसमें जो है ना ये इनको निकालते हैं बाहर निकाल के इनको जो है ना इनके साथ छोड़ देते हैं। ठीक है भाई, ये इनका जो है ना पेयर हो जाएगा मुकम्मल। फिर फाइट तो नहीं करेंगे? नहीं, इनका जोड़ा बन जाएगा, ये नहीं लड़ते आपस में, ये आपस में जो है ना जोड़ा इनका हो जाएगा। बाबा ने गौर किए जो मेल होते हैं ना, हर जानवर में जो भी मेल होते हैं ना, उनके अगर वो परिंदा भी हो ना, मुर्गी जैसे फाख्ता वगैरह, फैंसी कबूतर है ना, इनके जो मेल होते हैं ना, उनके जो पर होते हैं ना वो भरे होते हैं, और फीमेल के छोटे। ये देखना, ये अब जो है ना ये एक वाइट फीमेल है ये वाली। चलो भाई, तुम्हारा न्यू घर आ गया है। ठीक है, चलो भाई, तुम्हारा भी न्यू घर है ये, शाबाश। अब तुमने यहीं पे रहना है, ठीक है ना। चलो आगे आगे, चलो आगे आगे आगे। जाली फंस गई पाँव में। एक मिनट ओ बेबी, एक मिनट हो गया। चलो शाबाश, चलो अब तुमने यहाँ पे जो है ना दोनों ने यहीं रहना है। ठीक है, तुम्हारे जो है ना तो दोस्तों मैंने इनको छोड़ दिया है। ये इनका जो है ना जोड़ा लग जाएगा आपस में। और ये देखें हमारा जो है ना मेल वो भी नीचे आ गया फ़ौरन ही। उसको पता लग गया है कि ये फीमेल है और ये मेल है। ये देखिए ये नीचे उतर आए हैं दोनों ही। एक हमारा जो है ना शहज़ादा इधर नीचे आ गया है, ये देखिए माशाल्लाह। उसको बुला रहा है कि आ जाओ मेरे पास, हम दोनों इकट्ठे रहेंगे। और एक हमारा शहज़ादा इधर आया बैठा है, एक इधर एक उधर। अब ये दोनों जो है ना आ चुके हैं, इनकी बीवियाँ आ चुकी हैं इनके घर। तो ये अपने शोहरों के साथ जो है ना दोनों इकट्ठे रहेंगे। ये देखें दोनों जो है ना आपस में एक दूसरे को बुला रहे हैं। ये इसको वाइट वाली पसंद है, क्योंकि पहले भी इसके साथ जो है ना वाइट ही हमारी फीमेल लगी हुई थी। और एक ये है, ये ब्लैक वाली है। ये जो है ना ब्लैक के साथ जो है ना अपना जोड़ा बनाना चाह रहा है ये वाला। तो दोस्तों अब जो है ना हमने इनको ये केज में छोड़ दिया है और ये पानी पीने लगी है। इनको काफ़ी ज़्यादा प्यास लगी हुई है और ये जो है ना अब सुकून से पानी पियेंगे। और ये देखें यार, ये जो है ना अब नए नए आए हैं तो ये फ़ाइट करनी इन्होंने शुरू कर दी आपस में। ये जो हमारा फीमेल है ना, और सॉरी ये जो हमारा मेल है, ये सबके साथ लड़ता रहता है हर टाइम, इसको और कोई काम नहीं है। दोस्तों मैंने अपनी मुर्गियों के लिए जो है ना आलू अंडा बना के लेके आए हैं इनके लिए, और ये यहाँ पे नीचे खा रही हैं देखें। और साथ जो है ना खरगोश भी हमारे, वो भी जो है ना ऐसे चस्का लगा रहे हैं। ये देखें मुर्गियाँ जो है ना हमारी खा रही हैं माशाल्लाह, शौक़ से खाती हैं। ये नीचे इसके सालन रखा हुआ है। और रैबिट हमारे देख रहे हैं कि यार ये खुशबू जो है ना हमें कहाँ से आ रही है। तो यार ये जो है ना घास लेके आया हूँ मैं रैबिट के लिए, इनके बच्चे भी खाएंगे। वो छोटा रैबिट किधर चला गया? वो क्या ढूंढ रहा है अंदर से? हैं? क्या ढूंढ रहा है अंदर से? चलो ये जो है ना हम अपने बड़े रैबिट के लिए ना यहाँ पर घास डाल देते हैं, तो फिर आराम से जो है ना खा भी लेंगे। इधर आओ इधर आओ इधर आओ इधर आओ। कहाँ डालें? मुर्गियाँ ना सारा ख़राब कर देती हैं इस साइड पे, तो इनको ना मैं कहता हूँ यहाँ पे डाल देते हैं। यहाँ पे जो है ना ये घूमते रहते हैं अक्सर ही ना। अभी चलो इतना काफ़ी है, बाकी जो है हम छुपा देते हैं इनको, बाकी हम छुपा के रख देंगे। और जो है ना हमारी जो हमारे तो दोस्तों हमारे जो नए वाले चूज़े हैं उनको मैं छोड़ देता हूँ बाहर। वो बाहर आते हैं और फिर देखते हैं ये कैसी मौज मस्ती करते हैं। तो अब जो है ना ये माशाल्लाह बाहर निकल आए हैं और ये इकट्ठे घूमे फिरेंगे, एक साथ ही रहेंगे ये माशाल्लाह। ये हमने जो है ना ये हमने अपने मिनी ज़ू में न्यू भर्ती, जैसे फ़ौज में या पुलिस में भर्ती होती है, हमने अपने जो है ना मिनी ज़ू में 4 लोगों की जो है ना न्यू भर्ती की है। उनमें 3 फीमेल हैं, 1 मेल है, 3 लड़की हैं और 1 लड़का है। इनकी नई एंट्री हुई है हमारे मिनी ज़ू में। तो अब देखते हैं कि माशाल्लाह जो है ना ये इनको हमने बड़ा करना है, इनको देखभाल करनी है, इनको पालना भी है और इनसे हमने अंडे भी लेने हैं इंशाअल्लाह। तो सही ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो हमारी वीडियो को लाइक करें, हमारा चैनल पेट्स लवर D6X को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाना मत भूलें। मिलते हैं किसी अगली नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।